एक तोता और उसका बच्चा रेगिस्तान में भूखे और प्यासे तड़प रहे थे। उनके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं था। तभी एक मोटी दादी प्लेन से बहुत सारी चॉकलेट लेकर जा रही थी। उनमें से एक चॉकलेट नीचे गिर जाती है। तोता उसे उठाकर जमीन में गाड़ देता है और ऊपर से एक जग से पानी डालता है। कुछ ही दिनों में वहां से एक जादुई चॉकलेट का पेड़ उग आता है, जिस पर हजारों चॉकलेट लटकी होती हैं। तोता और उसका बच्चा पेट भरकर चॉकलेट खाते हैं और उन्हीं चॉकलेट से एक बड़ा सा घर बना लेते हैं। अब वो दोनों उसी चॉकलेट वाले घर में मजे से रहने लगते हैं। पर ये क्या? आपने अभी तक उस तोते और उसके बच्चे के लिए लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।